आज घर वालों ने जाना था कहीं काम से, तो मुझे ही बैठना पड़ा दुकान पर। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरा डेयरी फार्म शुरू करने का 59वां दिन। सुबह हर दिन की रूटीन का काम खत्म करके मैं फ्री हुआ ही था, इतने में मम्मी जी का कॉल आ गया। उन्होंने कहीं जाना था तो मेरी ड्यूटी दुकान पर लगा। कस्टमर ने पनीर भी मंगवाया था तो मैं जल्दी से फ्रेश होके चला गया दुकान पर। पूरा दिन सही से ना रेस्ट कर पाया और ना ही कोई काम। मम्मी पापा जी के वापिस आने पर चला गया शाम का काम खत्म करने के लिए, और शाम को पनिहार का पानी लेकर चला गया घर को। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में।